दोस्तों, मैं कुलदीप सिंह एक्यूप्रेशर थेरेपिस्ट एक्यूप्रेशर नेचर के और के चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि दिल्ली का पॉल्यूशन लेवल इतना ज़्यादा इंक्रीज कर गया है कि हमें सांस लेने में बहुत तकलीफ हो रही है। तो आइए जानते हैं कि एक्यूप्रेशर के माध्यम से कि हम कौन से ऐसे बिंदु हैं जो कि हमें इस मौसम से हमें बचा सकते हैं। तो सांस लेने में जिन्हें बहुत ही ज़्यादा तकलीफ हो रही है, तो उसके लिए हमारा बिंदु है, यहाँ पे ऑलरेडी मैंने ब्लैक पेन से मार्क कर रखा है। LU9 पॉइंट हम इसे कहते हैं एक्यूप्रेशर में। आप इसे यहाँ पे 2 मिनट मसाज करेंगे, प्रेशर देके मसाज करेंगे। मसाज करने के बाद आप इस तरीके से मटर का दाना, कुलचे छोले वाला ये मटर है, डॉक्टर टेप पे अप्लाई करेंगे। अप्लाई करने के बाद आप इस पॉइंट पे ऐसे लगा देंगे। ये जो पॉइंट है 8 घंटे के लिए लगा रहेगा। 8 घंटे के बाद आप सेम प्रोसेस अगले दिन करेंगे। और इस मौसम में अगर मान लीजिए किसी को बहुत ज़्यादा कफ हो रहा है, ड्राई कफ है, बहुत ही ज़्यादा सूखी खांसी हो रही है, सूखी खांसी के लिए यहाँ पे मैंने मार्क कर रखा है। इस पॉइंट पर आप मसाज करेंगे, वही 2 मिनट करने के बाद आप एक मटर का दाना इधर भी अप्लाई कर देंगे। और अगर बहुत ही ज़्यादा बलगम वाली खांसी हो रही है, तो बलगम वाली खांसी के लिए यहाँ पे जो मैंने मार्क कर रखा है पॉइंट, यहाँ पे आप 2 मिनट मसाज करेंगे, प्रेशर देके थोड़ी सी मसाज करेंगे और सेम प्रोसेस फॉलो करेंगे जो मैंने आपको लेटर ऑन बताया। इस तरीके से मटर का दाना अप्लाई कर देंगे। और अगर फीवर बहुत ज़्यादा हो रहा है, तो फीवर के लिए इस तरीके से मैंने आपको अंगूठे का जो फर्स्ट जॉइंट है, सेकंड जॉइंट है, सेकंड जॉइंट के बिल्कुल मिडिल में जो मैंने ब्लैक कलर से मार्क करके रखा हुआ है, वहाँ पे आप मेथी का दाना लगाएंगे। मेथी का दाना बिल्कुल इस जगह सेंटर में। ये आपका फीवर का पॉइंट हो गया। और अगर गले में बहुत ही ज़्यादा इचिंग हो रही हो, बहुत ज़्यादा दुख रहा हो, और गले के लिए जो पॉइंट है आपका, ये मैंने जो नेल के बिल्कुल एज पे ये जो मार्क कर रखा है पॉइंट, वहाँ पे आप सेम मेथी का दाना इस तरीके से अप्लाई कर देंगे। ये जितने भी पॉइंट्स मैंने अभी आपको बताए हैं, ये सारे के सारे 8 घंटे के लिए आप अप्लाई करेंगे और सुबह उतार के इसे फेंक देंगे। अगर दिन में लगाते हैं तो 8 घंटे के बाद इसे रिमूव कर देंगे। तो अगर आपको मेरी वीडियो बहुत ही पसंद आई हो, तो आप सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। नमस्कार।